इस छोटे से एसी ने मार्केट में धूम मचाई हुई है। ये है वो एसी जो 1.5 एम्पेयर पे चलता है। हाफ टन का इन्वर्टर विंडो एसी है। ये एक यूनिट हमने ऑन किया हुआ है। ये एम्पेयर आप इसके चेक कर सकते हैं। 1.5 एम्पेयर पे इस टाइम पे ये चल रहा है। ये आपके 10 बाई 10 10 बाई 12 रूम साइज के लिए जबरदस्त है। इसको सर्विस करना भी बहुत ही आसान है। इसका ये फिल्टर दिया होता है। ये फिल्टर खोल के वॉश करें, दोबारा लगा दें। बाकी इसकी कोई भी सर्विस करने की जरूरत नहीं है। इसकी फिटिंग भी बहुत ही आसान है। इसको आप विंडो वगैरह में आसानी से फिट कर सकते हैं। ये इतना हिस्सा विंडो के अंदर आ जाता है, ये हिस्सा विंडो से बाहर चला जाता है। थ्रो आप इसकी चेक कर सकते हैं, बहुत जबरदस्त थ्रो है। 4 से 5 फीट इसकी थ्रो है। जो भी भाई ये एसी परचेज करना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको हमारा राब्ता नंबर शो हो रहा है। इस नंबर पे राब्ता करें, शॉप विजिट करें या हमें ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाएं। पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है।